ओ नो नो नो, ये क्या हुआ? ओहो, ये बेबी के ऊपर माउस कैसे चढ़कर बैठ गया? ओहो, इस माउस ने तो पूरा बेबी को उल्टा कर दिया है और ये यहाँ उसके ऊपर चढ़कर बैठ गए हैं। वाह! ओहो, हमें इस बेबी की मदद करना पड़ेगी। ओहो, हम इन बेबी की भी मदद करना पड़ेगी और हमें इस बेबी की भी मदद करना पड़ेगी। हमें दोनों बेबी की मदद करना पड़ेगी। ओहो, मदद करने के लिए हम किसको लेकर आते हैं? उई, ये क्या? ओहो, यहाँ पर तो ये डोरेमोन का हाउस है। ओह, डोरेमोन के सिर पर ये घड़ी कैसी है? ओह, चलो बताओ जल्दी से, इस घड़ी में क्या टाइम हो रहा है? ओह डोरेमोन, क्या आप हमें थोड़ी देर के लिए गन दोगे? हमें माउस को मारना है। ओके, ले जाओ आप मेरी ये गन। ओहो, थैंक यू डोरेमोन, तुम बहुत अच्छे हो मेरे दोस्त। ओहो, अब हम इन माउस को यहाँ पर इस गन से मारेंगे। ओह, इस गन से हम माउस को यहाँ पर मारते हैं। ए माउस, चलो हटो यहाँ से। ओह, एक माउस तो गया। ओहो, दूसरे माउस को भी हम काम तमाम कर देते हैं। दूसरा माउस भी यहाँ से चला गया। वाह, ये गन हम डोरेमोन को वापस कर देते हैं। डोरेमोन, ये आपकी गन ले लो। थैंक यू डोरेमोन। ओहो, तुम बहुत अच्छे हो मेरे दोस्त। आपकी ये गन आप वापस ले लो। ओहो ओहो, हम आपके सिर पर से ये घड़ी भी हटा देते हैं। वाह, इस घड़ी को हम आपके घर के पास यहीं पर रख देते हैं। उई, ये क्या? ओहो, बेबी को हम सीधा करते हैं। वाह, ओहो बेबी, अब तुम सीधे हो गए हो। चलो अब हंसो। ओह, ये क्या करा बेबी को? चूहों ने, माउस ने बेबी को कैसी हालत कर दी है बेबी की। चलो हम बेबी को यहाँ पर सीधा करते हैं। ओह, चलो हम बेबी को यहाँ पर सीधा करते हैं। ओहो, बेबी का पैर तो ठीक ही नहीं हो रहा है। ओह, बेबी फिर गिर चुका है। हमें बेबी को हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा। हॉस्पिटल ले जाने के लिए हम बेबी को यहाँ पर एम्बुलेंस लेकर आते हैं। उई, ये क्या? एम्बुलेंस पर तो डायनासोर ने कब्जा कर रखा है। ओहो, हम इस डायनासोर को यहाँ से हटाना पड़ेगा। ओह डायनासोर, तुम यहाँ से हटो, तुम्हारा यहाँ पर कोई काम नहीं है। तुम यहाँ से हटो, हम बेबी को हॉस्पिटल लेकर जाएंगे। ओह, बेबी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। माउस ने उसको बहुत परेशान कर रखा है। ओह, बेबी को हम यहाँ पर हॉस्पिटल में लेकर जाते हैं। उई, चलो हम रोड पर लेकर जाते हैं। उई, ये क्या? यहाँ पर तो एक कार पहले से खड़ी हुई है। चलो इस कार को हम यहाँ से हटाते हैं। ओ कार, तुम यहाँ से हटो। चलो जाओ, चलो जाओ, जल्दी जाओ। ओह, कार तो चली गई। ओहो, अब हम बेबी को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। ओह, इस रोड पर लेकर हम बेबी को हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। वाह, ओहो, एम्बुलेंस, तुम जल्दी से बेबी को लेकर हॉस्पिटल लेकर जाओ। चलो जल्दी जाओ, जाते जाओ, जाते जाओ। ओहो, बेबी को सही से बिठाओ। जाते जाओ, जाते जाओ। ओह, एक बेबी को तो हॉस्पिटल लेकर चले गए। ओह, दूसरा बेबी लगता है ये ठीक है। ओहो, बेबी आप तो ठीक हो ना? ओह, चलो ठीक है, कोई बात नहीं। ओहो, इस माउस को अब हम यहाँ पर हाथ से मारेंगे। ओहो, इस माउस को तो हम यहाँ पर दबा देंगे। ओहो, इन्होंने बेबी को बहुत परेशान कर रखा है। हम इन्हें यहाँ पर इस रेत में दबा देते हैं। माउस, हम तुम्हें यहाँ पर दबा देंगे और इस बेबी को हम यहाँ पर इस डोरेमोन के पास में बिठा देते हैं। वाह, ये बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। उई, ये क्या? बेबी की पास आप यहाँ पर सभी को ढोल बजाने के लिए आए हो क्या? चलो तो ढोल बजाओ ना। ओ वाह, ये बहुत ही प्यारा ढोल बजा रहे हैं मेरे दोस्तों। ये देखो, ओहो, ये कितना प्यारा ढोल बजा रहे हैं। ओह, ये क्या? ओहो, ये बेबी को खाने की कोशिश कर रहा है क्या? अरे तुझे भी हम यहाँ पर गन से मार देंगे। अरे मेरे प्यारे डोरेमोन, थोड़ी देर के लिए आपकी गन एक बार और चाहिए। क्या तुम हमें ये गन दे दोगे? ठीक है, ले जाओ। ओहो, थैंक यू मेरे दोस्त। ओहो, हम इस गन को वापस लेकर आते हैं और इस को यहाँ पर मारते हैं। ये लो, ये भी गया। ओहो, थैंक यू डोरेमोन, गन देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मेरा भाई। ओहो, अब हम इस बेबी को यहाँ पर इसकी मम्मी के पास बैठा देते हैं। ओह वाह, ये देखो, ये बेबी यहाँ पर अपनी मम्मी के पास बैठ गया है। ये बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। उई, ये क्या? देखो, हमारे पास यहाँ पर सब्सक्राइब पेड़ भी है। चलो जल्दी से चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो। ओह, ये क्या हो रहा है? ओहो, ये बेबी का क्यों रो रहा है? अरे बेबी, तुम क्यों रो रहे हो? क्या हुआ? अरे कुछ बताओ तो सही। बताओगे नहीं तो हमें पता कैसे चलेगा? ओए, क्या?
आपकी लॉलीपॉप ले ली मगर ने। अरे इस मगर को तो हम यहाँ पर बहुत मारने वाले हैं। अरे मगर, क्या ये लॉलीपॉप तुम्हारे खाने के लिए है? ये लॉलीपॉप तो बेबी के खाने के लिए होती है। हम आपको बहुत मारेंगे। चलो जल्दी से ये लॉलीपॉप हमें दे दो। हमें ये लॉलीपॉप दे दो आप। ये लॉलीपॉप आप हमें दे दो। ये लॉलीपॉप बेबी के लिए है और आप मार खाओ मार खाओ मार खाओ। ओहो बेबी, ये लो, ये लॉलीपॉप आपके लिए। वाह, ये लॉलीपॉप बेबी खाएगा यहाँ पर। ये लो ले बेबी, आप ये लॉलीपॉप खा लो और इस मगर को हम यहाँ से भगा देते हैं। मगर तुम यहाँ से जा रहे हो या नहीं? चलो जाओ जल्दी से, चले जाओ चले जाओ चले जाओ, उधर चले जाओ, नहीं तो हम आपको बहुत ही ज़्यादा मारने वाले हैं, समझे तुम? ओह चलो। ये क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है? सुपर हीरो, तुम यहाँ पर लड़ाई क्यों कर रहे हो? अरे तुम लड़ाई क्यों कर रहे हो मेरे भाई? तुम लड़ाई क्यों कर रहे हो यहाँ पर? अरे क्या आप फुटबॉल खेल रहे हो या इस बॉल के लिए लड़ाई कर रहे हो? अरे चलो भाई मेरे, लड़ाई करना अच्छी बात नहीं है। चलो एक बॉल आप ले लो और एक बॉल हम आपके लिए एक और दे देते हैं। चलो एक बॉल आप ले लो। वाह, दोनों के पास एक एक बॉल हो चुकी है। अब दोनों लड़ाई नहीं करना, ठीक है ना मेरे दोस्त? ओह ये क्या? ओहो, लगता है ये तो यहाँ पर एक डायनासोर की गुफा मुझे दिखाई दे रही है। ये देखो, इसमें यहाँ पर एक डायनासोर भी दिखाई दे रहा है। वाह, ये बहुत ही खतरनाक लग रहे हैं। ओहो, हमें उधर नहीं जाना चाहिए। चलो चलो, अपन तो वापस इधर से यहाँ से वापस आ जाते हैं और यहाँ पर देखते हैं कि और क्या है। ओह ये क्या हो रहा है? ओहो, ये तो बेबी ने यहाँ पर दुकान लगा रखी है। ओहो बेबी दुकानदार, आपके पास तो बहुत सारे खिलौने हैं। ओह लेकिन इन खिलौने पर ये किसने कब्जा कर रखा है? ओहो ये देखो ये देखो। ओहो, सारे जंगली जानवर यहाँ पर आ गए और सब जंगली जानवरों ने यहाँ पर सारे व्हीकल पर कब्जा कर लिया है। ये देखो। ओहो ओहो ओहो, हमें इन सब जंगली जानवरों को यहाँ से हटाना पड़ेगा और हमें इन सबको यहाँ पर मारना पड़ेगा। हम यहाँ पर डोरेमोन से वापस गन लेकर आते हैं और इन सब जंगली जानवरों को यहाँ से हटाते हैं। ये देखो, हम डोरेमोन से सब गन लेकर आ गए हैं। वही, ये माउस यहाँ से कैसे जा रहा है? इस माउस को हम यहाँ से हटाते हैं। ओह ये लो, इस माउस तो गया। इस डायनासोर को भी हम यहाँ पर मारते हैं। हम इस डायनासोर को यहाँ पर इस गन से मारेंगे। इस डायनासोर को भी हम यहाँ पर इस गन से मार देते हैं। ये देखो, सारे डायनासोर को हम यहाँ पर गन से मारेंगे और सबको यहाँ पर भगा देंगे। ओहो, बेबी की दुकान में यहाँ पर सारे जंगली जानवरों ने कब्जा कर लिया। ओह ये स्नेक भी यहाँ पर है। स्नेक तुम भी भगो यहाँ से, भगो स्नेक। ओह सबको हम यहाँ पर भगाने वाले हैं। ओह ये टाइगर भी यहाँ पर है। इस टाइगर को भी हम यहाँ पर गन से मार देते। इस डायनासोर को भी गन से मार देते। ओह ये भालू भी यहाँ पर आ गया। इन सब को हम गन से मार देते। उई ये क्या? इन लोगों ने तो यहाँ पर रोड पर भी कब्जा कर रखा है। हमें इस रोड को भी फ्री करवाना पड़ेगा। चलो हम इस शिप को भी यहाँ पर मारते हैं। ओहो, इस भालू को भी हम यहाँ पर मारकर भगा देते हैं। ओह ये बेल भी यहाँ पर आ गया। ओहो, और ये गेंडा भी यहाँ पर आ गया। इसे भी हम यहाँ पर मार देते हैं। इन सब जानवरों को हम यहाँ पर मारते हैं और इन्हें ट्रक में लोड करके यहाँ पर हम जंगल में छोड़ कर आ जाते हैं। चलो ट्रक, मेरे प्यारे ट्रक, तुम इधर आ जाओ और सब जंगली जानवरों को आपको जंगल में छोड़ कर आना है। इन सब जंगली जानवरों को हम यहाँ पर इस ट्रक में लोड कर देते हैं। ये देखो, हम सब जंगली जानवरों को यहाँ पर इस ट्रक में रख रहे हैं। ओहो ये देखो, वो सब जंगली जानवरों को हम यहाँ पर ट्रक में रख देते हैं और ट्रक में बिठाकर इन्हें हम जंगल में छोड़ कर आते हैं। वाह, चलो ट्रक, अब ये जंगली जानवरों को लेकर आप यहाँ से चले जाओ। चलो जाओ, जाते जाओ। वाह, चलो जाओ, आप इन सब जंगली जानवरों को जंगल में छोड़ कर आओ। आप लोग जल्दी से चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो। देखो, हम यहाँ पर इस घोड़ा गाड़ी को चलाते हैं। वाह, ये घोड़ा गाड़ी बहुत ही ब्यूटीफुल चल रही है। ओहो, हम इस माउस को भी यहाँ पर चला कर देखते हैं। माउस, तुम क्या कर रहे हो मेरे प्यारे दोस्त? चलो जल्दी से चलने के लिए तैयार हो जाओ। ओ ये क्या कर रहा है माउस? तो घोड़े से लड़ाई करने की कोशिश कर रहा है। घोड़े से लड़ाई नहीं करना चाहिए माउस, तुम बहुत अच्छे हो मेरे दोस्त।
चलो आप इस घोड़े के ऊपर सवारी करो, हम आपको इस घोड़े के ऊपर लेकर जाते हैं। ये देखो, ओहो, अरे बैठो बैठो, ढंग से बैठो मेरे भाई। ओहो, देखो माउस घोड़े के ऊपर बैठकर जा रहा है। वाओ, ये बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। ये देखो, ये कितना खूबसूरत लग रहा है। आप लोग जल्दी से चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो। ओह, ये देखो, यहाँ पर तो हमारे पास एक कार भी है। चलो हम इस कार को यहाँ पर चलाते हैं। इस घोड़ा गाड़ी को हम यहाँ से हटाते हैं और इस कार को हम यहाँ पर चलाएंगे। ये देखो, ओहो, इस कार को हम यहाँ पर चलाएंगे और इस गेंडे को सामने रख देते हैं। अब देखना, ये कार इस गेंडे को टक्कर मारेगी। वाह, ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। देखो देखो देखो, ओ ओ, थोड़ी सी टक्कर हुई, ज़ोर से नहीं हुई। कार, एक बार तुमको फिर से जाना पड़ेगा और इस गेंडे को तो टक्कर मारना ही पड़ेगी, ज़ोर से मारना पड़ेगी। इसने तुमको पकड़ के रखा था, इसलिए जाओ। ओ, कार ने गेंडे को टक्कर मार दी, ज़ोर से मार दी। चलो आप लोग जल्दी से चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करो।